हेलो गाइस, वेलकम बैक टू घुमक्कर ब्रोज एपिसोड 2। आज हम लोग इस वीकेंड को यहाँ पे घूमने आए हैं जिसका नाम है घामरोज वाटरफॉल। और आप देख सकते हैं ये वादियाँ, पहाड़ वाटरफॉल में जाएंगे अभी और इसके बाद वाटरफॉल जाएंगे हम लोग। पता नहीं, रास्ता हमको नहीं पता चल रहा। हाँ, ये देखिए रास्ता बहुत ही कठिन लग रहा है हम लोगों को। इट्स टू डिफिकल्ट। नया रास्ता बना है भाई। हाँ। ये रास्ता लग रहा है अंडर कंस्ट्रक्शन है, ये नया बना है। फिर भी हम लोग जा रहे हैं। रोज आगे आपको दिखाने हाँ। के लिए। देखिए आप लोग ये नया रास्ता देख सकते हैं। नया रास्ते I think is too strange path, but still we are going ahead. भाई कल बारिश Yeah. हुआ था ना। हाँ, और कल बारिश हुआ था और बारिश की वजह से रोड बहुत वो हो गया है। और देखिए लग रहा है हम लोगों को उतरना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत ही ऊंची ढलान है। फिर भी ये ब्रो अपने मस्त मगर में स्लेटर मार रहा है और हम लोग कुछ ऊपर, बहुत ऊपर चले आए। भाई पहाड़ उठा दिए। और आसपास देख सकते हैं पूरा स्ट्रेंज हो रखा है। अब भाई मैंने तो पहाड़ उठा दिया। देख रहे हैं आप। यहाँ पे काबिले वाले रहते थे पहले, अभी नहीं रहते हैं। भाई तो लद्दाख को लोग फील करते रहे। कभी भी। और अभी तक हम लोग बहुत इन डेप्थ में चले आए हैं। एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ में आ गए। आप देख सकते हो ये लग रहा है हम लोग पहाड़ के सबसे ऊपरी छोर पर हैं और आसपास में बस गन टाइप का दिख रहा है। देखिए घुमक्कर ब्रोज को डिफिकल्टी हो रहा है राइड करने में, लेकिन फिर भी ये चैलेंजेस को फेस कर रहा है। Oh my God, where we are going? I also don't know.